वालेकुम, जैसा कि जानते हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर गुलाम। आज यार बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है इलाम में। तो पहले तो थोड़ी थोड़ी होती थी, लेकिन आज उससे भी ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। ये देख सकते हैं पहाड़ों के ऊपर बादल छाए हुए हैं, बिल्कुल एक आंधी की तरह बना हुआ है। ये देखिए, सर्दी भी बहुत ज़्यादा है। कॉर्नर में भी आ गया है, तेज है बिल्कुल से। बहुत जगह गाड़ियाँ जा रही हैं। आपको दिखाएं कि इलाम का मौसम और हवा बिल्कुल सर्द है। पहाड़ के ऊपर बर्फ जमी हुई है। मौसम भी बड़ा अजीब तरह बना हुआ है। मुझे भी बहुत सर्दी लग रही है।